हेलो दोस्तों, तो आप देख सकते हैं कि धर्मशाला में हो रही है जोरदार बारिश और दिन के 2 बजे ही हो गया है अंधेरा। ये देखिए जोरदार बारिश हो रही है और ठंड बहुत है, तो अच्छा वो मैं स्वेटर आई थी। नहीं तो आज तो हमारी कोई चीज़ नहीं थी। दिन के 2 बजे हो चुका है अंधेरा। ये देखिए आज हमारे मेले का भी हुआ होगा बुरा हाल। होती है बारिश नहीं पड़ने के लिए, तो ठंड बहुत बढ़ गई है, बारिश बहुत जोरदार है। मैं चलिए अंदर, बाय बाय।